Hello friends, welcome to Learner's Planet. Friends, this is our 23rd session for English reading, writing and speaking skills. In this session, we are going to discuss the use of can, could, may and might. Now, what are these called? We call them modal verbs. See, we have already discussed verbs and these are called modal verbs. Now, what is the difference between verbs, normal verbs and modal verbs? Let's see that. Verbs such as can, may or will, that is used with another verb, right, which is not a modal verb, to express possibility, permission, intentions, etc., are called modal verbs, right? For example, I can do this work, I may come tomorrow, I'll go to school, right? So in all these sentences, suppose I talk about I'll go to school, I'm using will, right? And I'm using it with other verb, that is go, right? So will, here it is a modal verb and go is a verb other than modal verb, right? So a verb is is used with another verb to express possibility, permission, intentions are called as modal verbs. Right. Here I have given some examples: can, could, may, might, must, ought to, shall, should, will, would. Right? All of these are modal verbs. Modal verbs have only one form. They don't have ing or ed forms. Right? Suppose we have the verbs like go, come, catch. Right? We have three forms. Right? Simple, present, past, and past participle. But in case of modal verbs, there is just one form. Right? That is the verb itself, right? We do not use ing or ed behind this verb, behind these verbs, right? Apart from that, we don't add s or es to third person singular form as we do in simple present tense with other verbs, right? Suppose she goes to school, yeah, she cooks food, right? What we are doing for she, that is actually third person singular, so we are using s or es with the verb, right? She cooks food. Okay, but over here if I wish to speak this sentence, then she can cook food, right? I cannot speak she can cooks food, right? So when we use modal verbs third person singular, we do not use s or es, right? She can catch the ball, right? She can catches the ball, that is wrong. Okay, here she can speak three languages, right? He is the third person singular, here she is the third person singular, but we are using verbs as such, right? As it is speak and try. We are not using speaks or tries, okay? Though we have she and he as third person singular, okay? So, because can and will, both of them are modal verbs. Apart from that, modal verbs are followed by infinitive of another verb without to, right? Exceptions are ought to, have to, used to. Used to we have already discussed. Remaining ought to and have to will be discussing in the coming forthcoming sessions, right? Now, questions which are formed by these modal verbs in present or did in the past. Okay, we do not use do, does or did for these to make questions with modals. And negative sentences with not we use. We do not use do or does or did, right? She can't, he can't, I want, she won't, right? I might not, she could not, I could not, she would not, I would not, right? Like this. We don't can. Ye galat hai. Okay? So, agar hume negative bolna hai, toh hum kya bolenge? We can't or I can't. We don't can is wrong, right? We will not or we won't, we may not, we must not, something like that. Okay? So these are the basic rules for modal verbs. Aur detail mein difference hum aane wale aur sessions mein dekhenge. Is session mein filhal hum shuru karte hain can aur could ka use, may and might ka use. Okay? Friends, ab aapko ek baat ko bahut acche se dhyan se samajhna hoga. Jab hindi mein hum baat karte hain कुछ कर सकने की, राइट? जैसे मैं
अंदर आ सकता हूँ? सपोज आप किसी रूम में एंटर होना चाह रहे हैं, तो आप परमिशन ले रहे, बाहर से मैं अंदर आ सकता हूँ क्या? या फिर एक बहुत हैवी सी चीज आपके सामने रखी है, आप अपने आप से सपोज पूछ रहे हैं क्या मैं ये उठा सकता हूँ? तो ये जो सकना वाला जो वर्ड यूज हो रहा है, राइट, ये नॉर्मली हम बहुत बहुत बार यूज करते हैं। अब इसमें दो तरह की पॉसिबिलिटी होती है, दो तरह की चीजें होती है। एक होती है आपकी कैपेबिलिटी और दूसरी होती है आपकी, आप पॉसिबिलिटी या परमिशन चेक कर रहे हो। जैसे मैं रूम के अंदर आ सकता हूँ क्या, तो आप क्या कर रहे हैं, परमिशन ले रहे हैं, मे आई कम इन, राइट। लेकिन आप जब पूछ रहे हैं कि क्या मैं ये बॉक्स उठा सकता हूँ, अपने आप से सपोज पूछ रहे हैं, मान लिया एक बॉक्स है 100 किलो का है और आपका वजन 50 किलो है, तो आप अपने आप से पूछ रहे हैं कि क्या मैं ये बॉक्स उठा सकता हूँ, तो उस वक्त क्या होगा, आपकी फिजिकल कैपेबिलिटी आप चेक कर रहे हो, राइट। सो कैन आई लिफ्ट दिस बॉक्स होगा, ठीक है। तो दोनों में डिफरेंस समझना बहुत जरूरी है। एक कैन है, एक मे है, राइट। दोनों ही सकने के लिए यूज होते हैं, लेकिन हिंदी में जब हम सकता है बात करते हैं तो दोनों उसी के लिए यूज होते हैं, लेकिन दोनों का यूज अलग अलग है। क्या मैं अंदर आ सकता हूँ, यू आर आस्किंग परमिशन, राइट, यू आर टेकिंग परमिशन। और क्या मैं ये बॉक्स उठा सकता हूँ, यू आर चेकिंग योर कैपेबिलिटी, योर फिजिकल कैपेबिलिटी। सो कैन आई लिफ्ट दिस बॉक्स, राइट। सो यू शुड बी एबल टू अंडरस्टैंड द डिफरेंस बिटवीन द टू, दैट इज कैन एंड मे, राइट। वन गोज फॉर द फिजिकल कैपेबिलिटी और मे बी कैपेबिलिटी, नॉट ओनली फिजिकल बट द कैपेबिलिटी, एंड अदर गोज फॉर पॉसिबिलिटी और मे बी परमिशन, राइट। हियर फर्स्ट वी सी कैन एंड कुड। ही कैन प्ले द पियानो, दैट मीन्स ही इज एबल टू प्ले द पियानो, राइट। अगर यहां पर ऐसा आ जाए ही मे प्ले द पियानो, तो क्या होगा कि उसको सपोज उसने को पूछा है किसी ने कि भाई आप, मैं पियानो बजा लूं क्या, परमिशन मांग रहा है, तो क्या होगा, ही मे प्ले द पियानो। सो ही कैन प्ले द पियानो का मतलब ही कि वो बजा सकता है, उसको आता है, लेकिन ही मे प्ले प्ले द पियानो मतलब क्या होगा, उसको परमिशन है। कई बार क्या होता है, आपको आता है लेकिन आपको परमिशन नहीं है। सपोज आपके सामने टेबल पर एक एप्पल रखा हुआ है और सामने आपकी मम्मी बैठी है और आपके पास में एक एप्पल रखा हुआ है, तो अगर आपने पूछा कैन आई ईट दिस एप्पल, राइट, तो आपकी मम्मी क्या कह सकती है, यस यू कैन बट यू मे नॉट, ठीक है। क्यों क्यों ऐसा, आप खा तो सकते हैं, बिकॉज आप में कैपेबिलिटी तो है ये खाने की, फिजिकली यू आर कैपेबल ऑफ ईटिंग एन एप्पल, बट यू आर नॉट परमिटेड टू डू दैट, यू आर नॉट अलाउड टू डू दैट, राइट। यू कैन बट यू मे नॉट, क्योंकि मैंने आपके छोटे भाई के लिए रखी है एप्पल, ठीक है। आप खा सकते हैं लेकिन आपको नहीं खाना है क्योंकि ये मैंने आपके छोटे भाई के लिए रखी है, ओके। सो यू कैन अंडरस्टैंड द डिफरेंस बिटवीन द टू, कैन एंड मे। सो ही कैन प्ले द पियानो। कैन हम कैसे यूज करते हैं, कैन सीधा इन्फिनेटिव यूज करते हैं, वर्ब का सिंपल फॉर्म, दैट इज डू, प्ले, कम, समथिंग लाइक दैट, गो, ऐसा कुछ भी, राइट, कुक, कुछ भी, राइट। वी यूज कैन एंड कुड विद द बेसिक वर्ब विदाउट टू, ही कैन, शी कैन, आई कैन, इट कैन, यू कैन, दे कैन, नेगेटिव कांट, ओके। और शॉर्ट आंसर्स आप कैसे दे सकते, यस आई कैन और नो आई कांट, ओके। नाउ वी सी द थिंग्स इन डिटेल। आई कैन डू समथिंग, दैट मीन्स आई नो हाउ टू डू द इट और इट इज पॉसिबल फॉर मी टू डू इट। आप कैपेबल हैं, एबल हैं वो कोई भी काम करने के लिए, आप में स्किल सेट है, ठीक है। कैन इज यूज टू से दैट समवन और समथिंग इज एबल टू डू समथिंग आइदर नाउ और एज अ नेचुरल कैरेक्टरिस्टिक्स, एज अ कंटिन्यूइंग स्किल और एज समथिंग लर्न। जैसे आई कैन स्विम, राइट। अब वो मुझ में कैपेबिलिटी है, स्किल है जो मैंने एक्वायर किया है प्रैक्टिस करके, ठीक है। सो आई कैन स्विम। वेन टॉकिंग अबाउट वॉट इज पॉसिबल इन अ गिवन सिचुएशन और अबाउट एन अपॉर्चुनिटी दैट इज ओपन टू समवन, वी यूज कैन और बी एबल टू, राइट। आई कैन डू दिस जॉब, दैट्स वेरी इजी फॉर मी, समथिंग लाइक दैट, ओके। इफ गिवन एन अपॉर्चुनिटी आई कैन हैंडल इट वेरी इजीली। कैन इज यूज टू टॉक अबाउट बींग अलाउड टू डू समथिंग नाउ और इन जनरल। कभी कभी हम कैन को परमिशन के लिए भी यूज करते हैं, लेकिन इट्स रेयर यूज, राइट। इतना अभी ज्यादा चलन में नहीं है, लेकिन कभी कभी हम यूज करते हैं इनफॉर्मल परमिशन के लिए, ठीक है। लेट्स रीड आउट सम सेंटेंसेस। आई कैन प्ले द पियानो, माई ब्रदर कैन प्ले द पियानो टू। तो मैंने और मेरे ब्रदर दोनों ने, हमने ये जो स्किल सेट है वो
एक्वायर किया हुआ है, ठीक है, प्रैक्टिस किया है, सीखा है पियानो, तो अभी मैं और मेरा ब्रदर दोनों पियानो बजा सकते हैं. सरिता कैन स्पीक हिंदी बट शी कांट स्पीक इंग्लिश. शी इज कैपेबल ऑफ स्पीकिंग हिंदी बट शी इज नॉट एबल टू स्पीक इंग्लिश. ओके, कैन यू स्विम, क्या आपको, क्या आप तैर सकते हैं, या मतलब क्या आपको तैरना आता है. यस बट आई एम नॉट अ वेरी गुड स्विमर. आई एम हैविंग अ पार्टी नेक्स्ट वीक बट रवि एंड आर्या कांट कम. मैं नेक्स्ट वीक एक पार्टी दे रहा हूं लेकिन रवि और आर्या नहीं आ सकते हैं, ठीक है, बिकॉज ऑफ एनी रीजन. बाय ज्वाइनिंग अ क्लब और जिम यू कैन मीट सो मैनी पीपल. वी कैन सेव मनी बाय बुकिंग आर हॉलीडेज इन आउटसाइड द पीक सीजन. आई कैन गो टू लंडन टूमोरो एस आई हैव गॉट द डे ऑफ. आफ्टर फाइव ऑपरेशंस टूडे ही कैन वॉक एंड रन. अ सी स्नैक कैन लिव इट्स होल लाइफ विदाउट एवर टचिंग लैंड. कैन यू स्पीक इंग्लिश. रिसॉर्ट्स कैन ओनली बी बिल्ट ऑन डेजर्टेड आइलैंड्स एंड मस्ट हैव देयर ओन जनरेटर्स. यू कैन हैव एन आवर फॉर लंच एक्सेप्ट ऑन फ्राइडेज. तो ये काफी सारे सेंटेंसेस मैंने यहाँ पे दिए हैं जिनको आप दो से तीन बार रीड करिए तो आपको कैन का जो यूज है वो अच्छे से समझ में आ जाएगा. फॉर द पास्ट मे बी यस्टरडे लास्ट वीक लास्ट मंथ लास्ट ईयर वी यूज कुड और कुडंट. नाउ जो कुड नॉट है इसको शॉर्ट में कुडंट भी बोला जाता है और कई लोग कुंट भी बोलते हैं, राइट. सो डिपेंड्स. वी टेन टू यूज कुड एज द पास्ट टेंस ऑफ कैन टू टॉक अबाउट एबिलिटी इन द पास्ट. जैसे मैं पहले तैर सकता था, राइट, अभी मैं भी नहीं तैर सकता हूं या नहीं, जो भी है. वी यूज कुड टू टॉक अबाउट लेस डेफिनेट एस्पेक्ट ऑफ पॉसिबिलिटी और सजेस्टेड ओपिनियंस आइदर नाउ और इन फ्यूचर. वी कुड नॉट कैन टू रेफर टू फॉर कंडीशनल सिचुएशंस इन विच समथिंग हैज टू हैपन और बी द केस इन ऑर्डर फॉर समवन टू बी एबल टू डू समथिंग और फॉर समथिंग एल्स टू अकर. विल बी टेकिंग द सेंटेंसेज. डोंट जस्ट वरी अबाउट वॉट एवर इज रिटन ओवर हियर. विल बी टेकिंग एग्जाम्पल्स सो इट विल बी बेटर क्लियर इन योर माइंड. पीपल ऑफन यूज कुड टू टॉक अबाउट कंप्लीटली अनरियलिस्टिक सिचुएशंस सो एज टू डेलिबरेटली एग्जेजरेट हाउ दे आर फीलिंग एट अ पर्टिकुलर टाइम. मैं तुमको मार, अगर मुझे मिले मौका तो मैं मार डालू उसको, समथिंग लाइक दैट. ओके, मैं उसका मर्डर कर दूं जैसे. तो ये अनरियलिस्टिक सिचुएशन है और आप ओवर रिएक्ट कर रहे हैं, एग्जेजरेट कर रहे हैं कोई भी छोटी सी बात को, तो आप कुड यूज करते हैं, राइट. आई कुड किल हिम, समथिंग लाइक दैट, ठीक है. एग्जाम्पल्स. When I was young, I could run very fast. मैं जब छोटा था तो मैं बहुत तेज दौड़ सकता था. हमने पिछले सेशन में used to का यूज भी देखा था. When I was young, I used to run very fast. मैं बहुत फास्ट दौड़ता था. यहाँ पर क्या है, I could run very fast. मैं बहुत फास्ट दौड़ सकता था, ठीक है. हर चीज में आपको डिफरेंस समझ में आना चाहिए. जो अब तक हम सीख रहे हैं वो आपके दिमाग में इतना फिक्स होना चाहिए कि आगे से आगे जो भी हम सीख रहे हैं वो कोई मैसअप नहीं हो जाए. हर चीज अपने आप में अलग है तो क्लियर डिफरेंस समझ में आना चाहिए. बिफोर अनीता केम टू ब्रिटेन शी कॉन्ट अंडरस्टैंड मच इंग्लिश. नाउ शी कैन अंडरस्टैंड एवरीथिंग. जब वो ब्रिटेन में आई थी तो वो ज्यादा इंग्लिश नहीं समझ सकती थी, बट अभी वो सब कुछ समझ सकती है, राइट. शी कैन अंडरस्टैंड एवरीथिंग. उसको जो भी कहो अब वो इंग्लिश में समझ लेती है. आई वॉज टायर्ड लास्ट नाइट बट आई कॉन्ट स्लीप. मैं रात को बहुत थकी हुई थी लेकिन मैं सो नहीं पाई, राइट. मे बी कोई भी रीजन हो सकता है. आई हैड अ पार्टी लास्ट वीक बट पॉल एंड जेनी कुडंट कम. मेरे लास्ट ईयर लास्ट वीक पार्टी थी लेकिन ये दोनों जो है वो नहीं आ सके. अगर नेक्स्ट वीक पार्टी है और ये दोनों नहीं आ सकते तो हम क्या बोलेंगे, आई हैव अ पार्टी नेक्स्ट वीक बट पॉल एंड जेनी कांट कम, राइट. सो अगर पास्ट में बात करनी है तो कुडंट कम आएगा और फ्यूचर में बात करनी तो कांट कम. है पहले से पता है कि भाई हमने इनवाइट तो किया बट बिकॉज ऑफ एनी रीजन दे कैन नॉट कम और दे कांट कम. वी कुड गो फॉर अ वॉक नाउ एंड देन हैव डिनर. जैसा कि आपको बताया, वी यूज कुड टू रेफर टू कंडीशनल सिचुएशन इन विच समथिंग हैज टू हैपन और बी इन केस ऑफ ऑर्डर फॉर समवन टू बी एबल टू डू समथिंग और फॉर समथिंग एल्स टू अकर, राइट. हम खाना खा लें उसके बाद में हम सॉरी वॉक कर लें उसके बाद में हम खाना खाएं, राइट. सो वी कुड गो फॉर अ वॉक नाउ एंड देन हैव अ डिनर. देयर कुड बी अ स्टॉर्म लेटर. She could be in line for a top government job. We could buy a new sofa if we stop eating takeaway meals every night.
ठीक है. सो एंग्री आई कुड मर्डर हर, राइट. जैसे मैंने आपको बताया अनरियलिस्टिक सिचुएशंस, जब आप कोई भी चीज को डेलिबरेटली बहुत ज्यादा एग्जेजरेट कर रहे हो, राइट. आपको ऐसा लगता है किसी सिचुएशन में, तो आई कुड. बाकी इन सब सेंटेंसेस में जैसे देयर कुड बी, शी कुड बी, वी कुड, यहाँ पे सब में क्या होता है, एक पॉसिबिलिटी दिख रही है, राइट. एक छोटी सी पॉसिबिलिटी दिख रही है कि अगर हम ऐसा करें या फिर ऐसा हो तो ऐसा होगा. जैसे बाद में जो है ये तूफान आ सकता है, राइट. अगर वो एफर्ट पुट करे या इसके बारे में बात करें, तो शी कुड बी इन लाइन फॉर अ टॉप गवर्नमेंट जॉब. और इसी तरह से अगर हम थोड़ा थोड़ा करके पैसा बचाएं, कैसा पैसा बचाएं कि हम जो बाहर से खाना मंगवाते हैं हर रात को, अगर वो ना मंगवाएं तो हम थोड़ा थोड़ा पैसा बचा सकते हैं. अगर पैसा बचाएंगे तो हम लोग नया सोफा खरीद सकते हैं, राइट. सो वी कुड बाय अ न्यू सोफा इफ यू स्टॉप ईटिंग टेक अवे मील्स एवरी नाइट, राइट. सो देयर इज अ पॉसिबिलिटी, राइट. थोड़ी सी पॉसिबिलिटी है, अगर हम ऐसा करें तो ऐसा होगा, ठीक है. तो कोई छोटी सी चीज जिसके साथ में कंडीशन रखी हुई हो, अगर वो कंडीशन फुलफिल हो तो फ्यूचर में कुछ और हो सकता है, उसके लिए हम कुड यूज करते हैं, राइट. वी कुड बाय अ न्यू सोफा इफ वी स्टॉप ईटिंग टेक अवे मील्स एवरी नाइट. नाउ वी सी मे एंड माइट. वी यूज मे एंड माइट विद द बेसिक वर्ब विदाउट टू. जिस तरीके से हम कैन एंड कुड यूज करते हैं विदाउट टू, वैसे ही हम लोग मे एंड माइट यूज करते हैं. आई मे, यू मे, शी मे, इट मे, दे मे, राइट. नेगेटिव मे नॉट, माइट नॉट. क्वेश्चंस मे आई, माइट आई, मे यू, मे शी, समथिंग लाइक दैट. शॉर्ट आंसर्स यस यू मे, नो यू मे नॉट. नाउ वी यूज मे और माइट टू टॉक अबाउट पॉसिबिलिटीज, टू टॉक अबाउट अ पॉसिबल सिचुएशन. दोज रिपोर्ट्स मे प्रूव टू बी फॉल्स. टू पोलाइटली आस्क फॉर परमिशन टू डू समथिंग, मे वी कम इन, मे आई कम इन, मे आई डू दिस, मे आई डू दैट, समथिंग लाइक दैट, राइट. आप कोई भी रूम में एंटर होने से पहले परमिशन लेते हो ना कि मे आई कम इन, सो दैट बहुत पोलाइटली आप परमिशन ले रहे हो. अगर आपने बोला मे आई कम इन की जगह कैन आई कम इन, तो आप परमिशन तो मांग रहे हो लेकिन बहुत थोड़ा सा रूड लगता है या फिर बहुत इनफॉर्मल होता है. अगर आप अपने दोस्त के साथ में बात कर रहे हो फिर कैन आई कम इन बोलते हो तो ठीक है, लेकिन जब आप किसी रिस्पेक्टेबल पर्सन से बात कर रहे हो, टीचर है आपका या कोई भी बॉस है, तो आप क्या बोलोगे, मे आई कम इन, राइट. टू पोलाइटली गिव समवन परमिशन टू डू समथिंग, राइट. दैट्स ऑल फॉर यू, यू मे गो. ओके, अब आप जा सकते हैं. जैसे अगर आप बॉस के पास गए हैं या आपका जूनियर आपके पास आया है कभी भी, तो आप कैसे बोलोगे, यस यू मे गो नाउ, राइट. दैट्स अ पोलाइट, आप कह सकते हैं एक सिस्टमेटिक पोलाइट तरीके से आप उसको बोल रहे हो कि अब वो जा सकता है, आपको जो काम था वो पूरा हुआ. टू एडमिट दैट समथिंग इज द केस बिफोर सेटिंग अ कॉन्ट्रास्टिंग फैक्ट. द कॉरस में लुक सिली बट दे साउंड वंडरफुल, ठीक है. इतना ये जो लोग हैं, ग्रुप है, ये दिख रहे इतने अच्छे नहीं है, थोड़ा पागल तरीके से दिख रहे, लेकिन अच्छा होगा इनका जो भी थीम या जो भी है वो एक कुछ समथिंग वंडरफुल इज देयर. टू एक्सप्रेस अ विश और होप, जैसे आप बर्थडे विश करते हैं, है ना. मे दे बी वेरी हैप्पी, मे दे बी वेरी हैप्पी इन द फ्यूचर, मे गॉड ब्लेस यू, राइट. भगवान आपको आशीर्वाद दे, समथिंग लाइक दैट, ठीक है. सो ये कुछ सिचुएशंस है जहां पर आप मे यूज करते हैं. आपको रट्टाफिकेशन नहीं करना है, ग्रेजुअली जैसे जैसे आप सेंटेंसेस पढ़ेंगे आपको समझ में आ जाएगा. बेसिकली आपको मे और कैन के बीच में डिफरेंस पता होना चाहिए, ठीक है. कैन इज फॉर कैपेबिलिटी, मे इज फॉर लाइक परमिशंस और पॉसिबिलिटी, ठीक है. अभी जो नेक्स्ट है मे और माइट, तो मे और माइट के बीच में बहुत ज्यादा डिफरेंस नहीं है. जो मे है वो थोड़ा कुछ चीज ज्यादा पॉसिबल है, ज्यादा होने जैसी लगती है तो हम मे यूज करते हैं, लेकिन अगर कम पॉसिबिलिटी है, कम होने जैसी लगती है, तो माइट यूज करते हैं. अदरवाइज बहुत ज्यादा कोई डिफरेंस नहीं है. आप मतलब मे की जगह माइट और माइट की जगह मे यूज कर सकते हो. आप ऐसा कह सकते हो कि अगर 70% पॉसिबल है तो मे यूज किया और 30% पॉसिबल है तो माइट यूज किया, समथिंग लाइक दैट. तो कभी कभी रियल लाइफ सिचुएशन में इतना परसेंटेजेस पे हम नहीं जाते हैं, तो जनरली आप यूज कर सकते हो, ठीक है, मे और माइट दोनों में से कुछ भी. वेन पोलाइटली आस्किंग फॉर परमिशन टू डू समथिंग, इट इज एक्सेप्टेबल टू यूज मे और माइट, बट नाउ डेज माइट इज रिगार्डेड एज वेरी फॉर्मल, राइट. मे इज कंसिडर्ड मोर पोलाइट than the most typical way of asking permission in English using
कैन, जैसे मैंने आपको बताया था कि कैन आई बोरो योर पेन, यहाँ पे लिखा मे आई बोरो योर पेन। अगर आप इसकी जगह कैन लगाएंगे तो क्या होगा कि मतलब बोरो तो आप कर ही सकते हैं ना, यू आर केपेबल ऑफ बोरोइंग, राइट, मतलब आप में आप कर तो सकते ही हैं, लेकिन यू आर नॉट अलाउड, ठीक है। तो ये काफी कम पोलाइट लगता है, थोड़ा रूड लगता है, इसलिए जनरल इंग्लिश में आजकल इसको इनकरेक्ट कहा जाता है, ठीक है। अगर आपको पेन बोरो करना है, दैट मीन्स आप किसी का पेन चाह रहे हैं, तो आप उसकी परमिशन लेंगे ना, तो आप परमिशन के लिए क्या यूज करेंगे, मे, ठीक है। तो मे और कैन के बीच में आपको डिफरेंस पता होना चाहिए। देखिए एक ही है आई बोरो योर पेन, हमने तीन तरह के सेंटेंसेस यहाँ पे लिखे हैं, मे आई बोरो योर पेन, माइट आई बोरो योर पेन, कैन आई बोरो योर पेन। नाउ मे आई बोरो योर पेन, दैट इज पोलाइट एंड वेरी जनरल, रेगुलरली हम यूज करते हैं। माइट थोड़ा ज्यादा फॉर्मल हो जाता है, ठीक है, तो जनरली कम यूज होता है, आप आराम से मैं यूज कर सकते हैं। और जो कैन है वो काफी रूड है या फिर गलत है, हम ऐसा भी कह सकते हैं, बिकॉज देर इज शुड बी अ क्लियर डिस्टिंक्शन बिटवीन मे एंड कैन, दोनों में क्लियर डिफरेंस होना चाहिए, ठीक है। मैं जो है वो परमिशन यू आर आस्किंग, और जो कैन है वो कैपेबिलिटी, उसके लिए यूज होता है। ना इट मे रेन टुमारो, कल बारिश हो सकती है, पॉसिबिलिटी है, यू आर नॉट श्योर ऑफ श्योर फॉर दैट, इट मे रेन टुमारो। आई हैवंट सीन माई फ्रेंड्स रिसेंटली, दे मे बी ऑन हॉलीडे, मैंने बहुत दिनों से अपने दोस्तों को नहीं देखा है, शायद वो छुट्टियों पर है। दिस अ फिल्म एट द सिनेमा, आई माइट गो टू सी इट। ना आई मे गो टू सी इट भी हो सकता है, आई माइट भी हो सकता है, अगर आप मे बोल रहे हैं तो 70% चांसेस है कि आप देखने जाओगे, राइट, और माइट लगा रहे हो तो थोड़े चांसेस कम है कि आप देखने जाओगे, राइट। इट्स रेनिंग नाउ बट द सन माइट कम आउट लेटर, ठीक है, बारिश हो रही है अभी, लेकिन बाद में हो सकता है कि सूरज निकल आए। मे यू बोथ बी वेरी हैप्पी, आप किसी को जब विश कर रहे हैं तो आप मे यूज कर सकते हैं। यू मे स्विम इन द वॉटर, यू आर अलाउड टू स्विम इन द वॉटर रिवर। एंड मे आई हैव अ बिस्किट, एम आई परमिटेड टू हैव अ बिस्किट। अब जैसे यहाँ पर कैन आई हैव अ बिस्किट, तो ऑब्वियसली आप खा तो सकते ही हो ना, आप में कैपेबिलिटी है ही बिस्किट खाने की, भगवान ने दांत दिए हैं, अगर आपके पास है दांत तो आप खा सकते हो, लेकिन आपको परमिशन नहीं है। तो यू कैन ईट अ बिस्किट बट यू मे नॉट, अगर आपको परमिशन नहीं है तो यू आर नॉट अलाउड टू ईट द बिस्किट और यू मे नॉट ईट द बिस्किट, राइट। सो डिफरेंस आपको अच्छे से समझ में आना चाहिए कैन और मे के बीच में, ठीक है। अभी यहाँ पर हम कैन एंड कुड वर्सेस मे और माइट, इसमें थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं इस पर। मैनी इंग्लिश स्पीकर्स आर कंफ्यूज अबाउट द यूसेज ऑफ द वर्ड्स कैन एंड मे। फॉर एग्जाम्पल, कैन आई ड्रिंक वाटर इज इनकरेक्ट, जैसा मैंने आपको बताया अभी अभी, कैन आई ड्रिंक वाटर मतलब आप कैपेबल तो है ही है ना पानी पीने के, राइट। सो कैन आई ड्रिंक वाटर जो है वो गलत है, मैं पानी पी सकता हूं क्या, इसका क्या मतलब है कि अगर आप डॉक्टर को पूछ रहे हैं कि सपोज आप कोई बड़ी इलनेस से अभी रिकवर हुए हैं और आपको अभी आप कैपेबल हैं कि नहीं पानी पीने के, तो आप यूज करेंगे कैन आई ड्रिंक वाटर, ठीक है, कि अभी आप में आपका जो बॉडी है वो रिकवर हो गया है कि नहीं कि आप पानी पी सकें, तो कैन आई ड्रिंक वाटर वहां पर ठीक है। बट दैट्स अ वेरी रेयर सिचुएशन जहां पर ऐसा कुछ सीन हो कि आप पानी भी नहीं पी सकें, ठीक है, बट अगर कभी होता है तो कैन आई ड्रिंक वाटर वहां पर ठीक है। लेकिन अगर आप अपने घर पर हैं या आप किसी के घर पर गए हैं और आप परमिशन मांग रहे हैं, तो कैन आई ड्रिंक वाटर इज इनकरेक्ट, मे आई ड्रिंक वाटर इज करेक्ट, राइट, बिकॉज यू आर फिजिकली केपेबल ऑफ ड्रिंकिंग वाटर बट यू आर जस्ट सीकिंग परमिशन ऑफ द अदर पर्सन, राइट। सो मे आई ड्रिंक वाटर, मे आई हैव अ ग्लास ऑफ वाटर प्लीज, क्या मुझे आप एक ग्लास पानी देंगे, राइट। सो दैट की डिफरेंस बिटवीन कैन एंड मे इज दैट कैन टॉक्स अबाउट एबिलिटी एंड मे टॉक्स अबाउट परमिशन एंड पॉसिबिलिटी, राइट। एबिलिटी, योर एबिलिटी कौन सी, या तो आपने एक्वायर की हो एबिलिटी, या आपकी फिजिकल कैपेबिलिटी हो बाय बर्थ आपके साथ पास में, ठीक है, या फिर कोई भी स्किल सेट आपने एक्वायर किया है प्रैक्टिस से या किसी भी तरीके से। द वर्ड कैन इम्प्लाइज दैट अ पर्सन इज एबल टू डू सम टास्क, ठीक है, सब हम डिस्कस कर ही चुके हैं, एक रिकैप हो जाएगा। कैन इज यूज्ड इन टू केसेस टू टॉक अबाउट एबिलिटी, आई कैन फिनिश माय होमवर्क बाय 5 PM, राइट। यहां पर आप कह रहे कि नहीं मैं कर सकता हूं, ये जो काम है अपना 5 बजे तक कर सकता हूं। अगर आप कहें कि आई मे फिनिश माई होमवर्क बाय 5 PM, तो आप एक पॉसिबिलिटी बता रहे कि मैं 5 बजे तक
मतलब एक पॉसिबिलिटी है, लेकिन यहाँ पे क्या है, श्योरिटी है. ठीक है, आई कैन फिनिश माई होमवर्क बाय 5 PM, मैं 5 बजे तक अपना काम कर सकता हूँ. मतलब यू आर कैपेबल ऑफ डूइंग दिस वर्क टिल बाय 5 o'clock. कैन यू फिनिश योर होमवर्क टू नाइट, क्या तुम आज अपने रात को काम खत्म कर सकते हो, आर यू कैपेबल ऑफ दैट. ठीक है, आप में इतनी एबिलिटी है क्या. ठीक है, और टू आस्क और गिव परमिशन इनफॉर्मली, कैन आई यूज योर पेन. जैसे मैंने आपको बताया कि ये थोड़ा रूड लगता है, कैन आई यूज योर पेन. ऑफकोर्स यू कैन यूज, बट यू मे नॉट. ओके, या ऐसा भी हो सकता है कि यू कैन एंड यू मे, कि आप कर सकते हो और आप कर भी सकते हो. ठीक है, मतलब आप फिर कैपेबल तो हो ही पेन यूज करने के, लेकिन आपको परमिशन भी है, या फिर आप कैपेबल हो पेन यूज करने के लिए लेकिन आपको परमिशन नहीं है. ठीक है, तो कैन आई यूज योर पेन इतना अच्छा नहीं है, जबकि जो मे आई यूज योर पेन इज बेटर. यू कैन यूज माई पेन. ठीक है, तो परमिशंस आप दे रहे हो इनफॉर्मली, उसके लिए आप कैन यूज करते हो. थोड़ा कम यूज होता है आजकल, बट फिर भी यूज कर सकते हो इनफॉर्मल परमिशंस के लिए. मे इज जनरली यूज टू आस्क और गिव परमिशंस फॉर्मली. ठीक है, ये थोड़ा इनफॉर्मल है, ये फॉर्मल है. अ टॉक बिटवीन अ स्टूडेंट एंड अ टीचर. अगर आप टीचर को जाके बोलो कि कैन आई यूज योर वट एवर पेन सपोज, तो बड़ा गंदा लगेगा. ठीक है, क्योंकि वो बहुत ज्यादा इनफॉर्मल है. टीचर्स के साथ में यू हैव टू बी बिट फॉर्मल. जो आपसे सीनियर हैं, बड़े हैं, उनके सामने आपको थोड़ा रिस्पेक्ट भी दिखाना होता है, फॉर्मल भी रहना होता है. सो अ टॉक बिटवीन अ स्टूडेंट एंड अ टीचर, मे आई ड्रिंक वाटर. टीचर, यस यू मे. दैट मीन्स आप क्या कर रहे हैं, मे आई ड्रिंक वाटर, तो आप पानी पीने के लिए परमिशन मांग रहे हैं. ठीक है, तो टीचर भी आपको परमिशन दे रही है, यस यू मे. राइट, फिर अ सिचुएशन बिटवीन टू स्ट्रेंजर्स, मे बोरो योर पेन, यस यू मे. ठीक है, अभी स्ट्रेंजर्स के साथ में भी आपको थोड़ा फॉर्मल होना पड़ेगा. एकदम से आप खुल तो नहीं सकते उनके साथ में. सपोज आप कहीं बैंक में गए हो, आपको स्लिप भरना है, लेकिन अनफॉर्चुनेटली आपके पास पेन नहीं है, तो आप क्या करते हो, आजू बाजू देखते हो कि किसी और के पास पेन हो तो लेकर के फटाफट अपना जो स्लिप है वो भर ले. तो आप क्या बोलोगे, एकदम कैन तो नहीं बोल सकते, कैन आई बोरो योर पेन, वो बहुत रूड लगेगा. तो आप क्या बोलोगे, मे आई बोरो योर पेन. तो स्ट्रेंजर आपको क्या बोलेगा, यस प्लीज और यस यू मे, और वो आपको पेन दे देगा. ठीक है, तो इस तरह से परमिशंस आपने ली. ओके, कैन इंडिकेट्स कैपेबिलिटी, मे इंडिकेट्स परमिशन. फॉर एग्जाम्पल, आई एम नॉट श्योर इफ आई कैन लिफ्ट द टेबल माई सेल्फ. राइट, यहां पर क्या हो रहा है, वेदर द पर्सन हैज द फिजिकल कैपेबिलिटी ऑफ फिजिकल कैपेबिलिटी टू डू द टास्क. और मे आई लिफ्ट द टेबल, दैट मीन्स ही इज आस्किंग फॉर सम परमिशन टू लिफ्ट द टेबल. राइट, जैसे मैंने आपको एप्पल का एग्जाम्पल दिया था इनिशियली, कि एप्पल रखा हुआ है और आप अपनी मम्मी से पूछ रहे हैं कि मैं ये खा सकता हूँ क्या, कैन आई ईट दैट और मे आई ईट दैट. राइट, तो दोनों में क्या डिफरेंस हुआ, कैन आई ईट दैट अगर आप बोलते हो तो आपकी मम्मी क्या बोल सकती है, यस यू कैन बट यू मे नॉट. ठीक है, तो कैपेबिलिटी एंड परमिशन दोनों आप अगर दिमाग में रखेंगे तो कैन और मे के यूज में आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी. यहाँ पर देखिए परमिशन के कुछ और एग्जाम्पल्स है. यू मे स्मोक हियर, यू मे नॉट पार्क हियर. राइट, यहाँ पर आप स्मोक कर सकते हैं, यहाँ पर आप पार्क नहीं कर सकते, मतलब यू आर नॉट अलाउड टू पार्क हियर, आपको परमिशन नहीं है. मे आई स्मोक, मतलब आप, मैं यहाँ पर स्मोक कर सकता हूँ क्या. कहीं कहीं जगह ऐसा होता है ना कि आप स्मोक नहीं कर सकते, मे बी जैसे सपोज प्लेन में आप नहीं कर सकते हो, या सिनेमा हॉल में कहीं पर भी. तो आप परमिशन अगर लेना चाहते हो कि भाई, या पूछना चाहते हो, तो मे आई स्मोक ओवर हियर. अगर आप किसी की हेल्प करना चाहते हैं, मे आई हेल्प यू. राइट, ऑफर करना है आपको. इफ यू वॉन्ट टू बी स्पेशली पोलाइट, फॉर एग्जाम्पल विद अ स्ट्रेंजर वी यूज माइट. माइट आई आस्क अ क्वेश्चन सर, माइट वी सिट हियर, समथिंग लाइक दैट. ठीक है, अदरवाइज मे भी चलेगा, कोई प्रॉब्लम नहीं. मे आई आस्क अ क्वेश्चन और मे आई सिट हियर, समथिंग लाइक दैट, इट विल ऑल्सो डू. तो हमने डिटेल में यूज डिस्कस किया कैन, कुड, मे और माइट का, और डिफरेंस भी मैंने आपको, मैंने कोशिश किया काफी अच्छे से एक्सप्लेन करने के लिए कैन और मे में क्या डिफरेंस है. कैन इज फॉर कैपेबिलिटी और स्किल्स, और मे इज फॉर परमिशंस एंड पॉसिबिलिटी. ठीक है, तो ये सेशन को आप दोबारा एक बार सुन लीजिए, तो डिफरेंस आपको समझ आ जाए, और कैन और मे का हम कहाँ कहाँ कैसे कैसे यूज कर सकते हैं वो आपको पता चल जाए. नेक्स्ट सेशन में हम लोग थोड़ा एक्सरसाइज लेकर के विल प्रैक्टिस विद दैट. ओके, सो बाय बाय.